नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम स्वस्थ विचार में। मैं हूं आपके साथ आपका साथी विकास। दर्शकों, स्वस्थ विचार कार्यक्रम ऐसा कार्यक्रम है जिसमें आपको आयुर्वेद के तमाम उन नुस्खों से अवगत कराया जाता है। आयुर्वेद के उस ज्ञान को हम आपके लिए लेकर आते हैं जो कहीं ना कहीं हमसे दूर होता जा रहा है या हमसे वो दुर्लभ चीज़ें छूटती जा रही हैं, क्योंकि आयुर्वेद एक ऐसी प्रकृति की चिकित्सा पद्धति है जो पूर्णतः वैज्ञानिकता पर आधारित है और जिसका उत्सर्जन हमारे पूर्वजों द्वारा हुआ था। और इसमें जितने भी रोगों के उपचार बताए गए हैं, जो इलाज की प्रक्रिया है, वो पूर्णतः वैज्ञानिकता पर आधारित है और रोग को जड़ से खत्म करने के लिए सर्वश्रेष्ठ जो उपचार माना जाता है वो उसमें शामिल है। लेकिन ये सब होगा तब जब आपके अंदर जागरूकता उत्पन्न होगी, और वही जागरूकता उत्पन्न करने का हम इस कार्यक्रम के माध्यम से प्रयास करते हैं। और इन सभी विषयों में हमारा मार्गदर्शन करते हैं जाने माने आयुर्वेद के ज्ञाता गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। चलिए सबसे पहले गुरु जी का स्वागत करते हैं, कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। गुरु जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार। नमस्कार। दर्शकों, गुरु जी का आगमन हो चुका है हमारे इस कार्यक्रम में, और आप सभी से मैं यही अनुरोध करूंगा कि जब भी आप इस कार्यक्रम को देखने बैठें तो कॉपी और पेन लेकर ज़रूर बैठा करें। जो भी नुस्खे, जो भी उपचार आपको बताए जाएं, उनको आप लिख ज़रूर लें। दर्शकों, आरोग्यता हम सभी को चाहिए होती है, हमारी कामना होती है। सुडौल शरीर, एक अच्छा हष्ट पुष्ट हमारा बदन हो, हमारे स्वास्थ्य बेहतर रहे, हमें कभी भी किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत ना पड़े, ये चाहत हर किसी के मन में होती है। लेकिन हम इसके लिए प्रयास करने में कहीं ना कहीं विफल हो जाते हैं। या तो उसका कारण समय का अभाव होता है या जानकारी का अभाव। ये दोनों ही चीज़ों को आप कैसे संतुलित कर सकते हैं, वो सारी बातें आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से बताई जाती हैं। इसीलिए हम आप सभी से अनुरोध भी करते हैं, जब भी आप इस कार्यक्रम को देखने बैठें तो कॉपी और पेन लेकर ज़रूर बैठा करें। जो भी नुस्खे, जो भी उपचार आपको बताए जाएं, उनको आप लिख ज़रूर लें। आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में और शुरू करते हैं आज के इस नए विषय पर चर्चा। गुरु जी, आज के इस अंक में हम एक ऐसे विषय पर बात करने जा रहे हैं जो एकाएक हो जाता है। जैसे गले में, सांस में धसक लग जाती है, सांस अटक सी जाती है, चाहे वो हमारे मुंह की लार हो, बलगम हो, या किसी भी तरीके की ऐसी जो चीज़ एकदम से बुलबुले के तौर पर अटक जाती है, धसक लग जाती है, खांसते खांसते व्यक्ति का बुरा हाल हो जाता है, चेहरा लाल हो जाता है, और ऐसे में कई बार कुछ केसेस में देखा गया है सांस तक रुकने की संभावना बन जाती है। तो सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा, आखिर इस तरीके की समस्या होना किस तरफ, किस रोग के लिए इशारा करता है? देखिए, जब भी किसी को खांसी के ठसके लगे जी। तो या तो गले की सांस की नाली के अंदर एक्जिमा जैसा रोग हो जाता है, दाने पैदा हो जाते हैं, या फिर उसके अंदर बलगम सूख जाता है। जी। फिर आदमी खांसते खांसते परेशान भी होता है, आंखों से पानी भी निकलता है, चेहरा भी लाल होता है। जब उस बलगम पे खांसते खांसते थोड़ा सा नरमाई आती है तो आदमी को शांति मिलती है। और इस रोग की दवाई आज पूरे संसार के अंदर एलोपैथिक में बिल्कुल नहीं है। हमारे आयुर्वेद, यूनानी, होम्योपैथिक में जो शीर्ष बना रखे इसके पीने के, उनसे पूरा लाभ नहीं होता जी। परंतु जो उपचार अभी मैं आपको बता रहा हूँ, इन ठसकों को ऐसे समाप्त करता है जैसे जलती अग्नि पतंगे को नष्ट करती है। जब भी किसी को ऐसी खांसी आए तो सफ़ेद प्याज मिले तो सोने पे सुहागन, तो लाल प्याज लेना, भूरा प्याज नहीं लेना। जी। उसको छोटे छोटे टुकड़े करके काट के और शहद के अंदर रख दें, और उस शहद में रखे हुए को उसको शीशे के बर्तन में रखना, प्लास्टिक के बर्तन में रखना, बस इतना ध्यान रखना। एक दो पीस निकाल के मुंह में आस्ता आस्ता सुबह सूर्योदय होने से घंटा डेढ़ घंटा पहले मुंह में डालें और आस्ता आस्ता चबाते जाएं। तो प्याज का रस और शहद सांस की नाली में, फेफड़े में जो भी आपके किसी किस्म का पॉइजन हो, उसको ऐसे समाप्त करेगा जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। यदि आपका महीने 2 महीने का रोग है तो आपका हफ्ते में समाप्त हो जाएगा।
और यदि आपका बरसों पुराना रोग है तो फिर आपको 1.5-2 महीने इस नियम को अपनाना पड़ेगा। परंतु इसके साथ साथ खान पान पर विशेष ध्यान देना। चीनी से हाथ नहीं लगाना, चाय नहीं पीनी, कोई भी चिकनाहट नहीं लेनी। गाय का दूध, बकरी का दूध या सोयाबीन का दूध ले सकते हैं, भैंस का दूध नहीं लेना। आर्टिफिशियल दूध जो आते हैं आपको थैलियों में, ये दूध भी नहीं लेना, क्योंकि इनमें केमिकल होता है, वो नुकसान करता है। और प्याज जब शहद के साथ आप चबाएंगे तो आपको 10 सेकंड के अंदर ऐसे गले में लगेगा जैसे समझो कि आपको ठंडे पानी की धार के नीचे न ला रहे हैं। ठंड के महसूस होगे, सांस भी बड़ा नॉर्मल आएगा। और इसका असर आपका कम से कम 2 घंटे तक रहेगा। 2 घंटे के बाद फिर आप दोबारा ऐसे पीस डाल सकते हैं, परंतु शुरू करना आपने इसको सूर्य उदय होने से 1.5-2 घंटे पहले। फिर दिन में भी 3-4 बार ले सकते हैं, रात को सोती बार भी ले सकते हैं। अब रात को आराम से सोएंगे, आपको खांसी नहीं उठेगी। और जो भी बलगम आपके फेफड़ों में, सांस की नाली में है, वो सारे का सारा आपका लैट्रिन के द्वारा निकलेगा, आपको मुंह से नहीं आएगा। जब किसी का नज़ला जुखाम बिगड़ जाता है या आप अपनी तकसीर के विपरीत कोई चीज़ खाते हैं तो इससे ये रोग दिन दुगने रातें चौगुनी बढ़ता है। और एक बात पे विशेष ध्यान देना कि पानी हमेशा आप 15 से 18 डिग्री गर्म होना चाहिए टेम्परेचर, उसी को पीना। और उसमें भी यदि आप लहसुन, प्याज, अदरक का रस मिला के पी रहे हैं तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि जब तक आपके शरीर के अंदर सांस है तब तक आपको कोई रोग नहीं होगा। जितने रोग हैं हमारे गलत खान पान से, बेटाइम खाने से, और जहाँ पे हम रहते हैं नमीदार जगह है तो वहाँ भी नुकसान होगा, डस्ट वाली जगह तो वहाँ भी नुकसान होगा। इससे आपको परहेज रखना पड़ेगा। जहाँ भी आपने मिट्टी घट्टे में काम करना, वहाँ पे हमेशा आपके नाक पे और मुंह पे कपड़ा होना चाहिए। और कपड़ा नहीं है और नाक के द्वारा या सांस के द्वारा आपको धूल मिट्टी अंदर जाती है तो रोग बड़े लंबे हाथों से लेता है। परंतु उसके बाद थोड़ा सा गुड़ खा लेते हैं तो उससे भी सफाई होती है। नहीं तो प्याज को काट के शहद में मिला के लेने से उसकी सफाई होती है और आपको रोगों से मुक्ति मिलती है। प्याज संसार की वो वस्तु है जो पैर के तलुए से सिर के बाल तक के हर एक रोग को ऐसे समाप्त करती है जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। और स्वस्थ विचार की विशेषता है कि जो चूल्हे चौके में आपने खान पान के मोटे मसाले रखे, उन्हीं से सारे उपचार किए जाते हैं। ये 108 वस्तुएं ऐसी हैं हमारे रसोई घर में जो हमें 24 घंटे रखनी पड़ती हैं। कुछ ऐसे घर हैं जो कि लहसुन प्याज से नफरत करते हैं। उनसे मैं निवेदन करना चाहता हूं कि देखिए, ये आपकी गलत धारणा है कि लहसुन प्याज आदमी को तामसिक बनाता है। तामसिक नहीं है। और इसके खाने से कोई देवी देवता रुष्ट नहीं होता, ना ही कोई रोग लगता है। परंतु हर एक रोग को जड़ से काटने की ताकत लहसुन प्याज के अंदर जितनी है इतनी अदरक में भी नहीं है। ऐसे तो लहसुन प्याज अदरक त्रिवेणी तीनों चीज़ें लेते हैं तो सोने पे सुहागा। नहीं तो लहसुन प्याज तो हर एक आदमी को लेना ही चाहिए। कच्चा जो लहसुन प्याज अदरक खाने के साथ खा रहा है, पानी के साथ उसको पी रहा है,
मैं दावे से कह सकता हूँ कि जब तक उसके शरीर के अंदर सांस है उसको कभी किसी डॉक्टर हकीम के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही उसको रोग कोई होगा। पाचन शक्ति को मजबूत करने के लिए, पैंक्रियास से ज़बरदस्ती इंसुलिन बनाने के लिए, पित्ते के तेजाब को नॉर्मल करने के लिए, गुर्दे की सफाई करने के लिए, तिल्ली को आए हुए खून को स्वीकार करने के लिए लहसुन प्याज के अंदर जितनी ताकत है इतनी शायद संसार में और किसी वस्तु में नहीं है। मैं आर्मी से रिटायर्ड कर्नल जगवंत सिंह यमुनानगर से आया हूँ और हरियाणा से। मुझे बाबा जी का टीवी पे प्रोग्राम देखा जब मुझे पता चला कि मैं जो बीमारियों से वो हो रहा परेशान हो रहा था, सुबह शाम इतनी दवाई खानी पड़ती थी, जिसमें जैसे मेरी बीमारी थी पहले सब नंबर 1 बीपी हो गया, बीपी के साथ मुझे डायबिटी थी, डायबिटी के साथ मेरी किडनी में स्वेलिंग थी, जिसकी वजह से मेरे पूरे बॉडी में स्वेलिंग थी। स्वेलिंग होने से मतलब और यूरिक एसिड था, चलने फिरने में, उठने बैठने में, घुटनों में प्रॉब्लम, बहुत मतलब जैसे कि मैं ज़िंदगी से निराश हो गया था। लेकिन जब टीवी प्रोग्राम देख के बाबा जी का मैं यहाँ पहुँचा तो मुझे एक उम्मीद की किरण लगी। जैसे मैंने बाबा जी की दी हुई बताए हुए तरीके के हिसाब से दवाइयाँ ली और घर ले जा कर के मुझे मतलब पहले दिन से ये लगा कि हाँ, जो दवाइयाँ मेरे को मिली हैं वो बहुत इफ़ेक्टिव है और बहुत ही मतलब मेरे शरीर के लिए मतलब लाभदायक सिद्ध हो रही थी। और 15 दिन बाद अभी आया, मेरे घुटनों की प्रॉब्लम नहीं। मैंने 2-3 दिन पहले अपने डायबिटीज चेक करवाई, वो 0 है, मेरे बिल्कुल नॉर्मल है। जो एट रैंडम होती है 122 बिल्कुल, जबकि 200 से कभी नीचे हुई नहीं थी मेरी। और जैसे मेरा बीपी है 110, 107 और 140, 160 से ऊपर ही रहता था, लेकिन मैंने 2-3 दिन लगातार अभी चेक करवाया तो मेरा 98, 90, 95 और 140, 146 बीपी आ रहा है मेरा। तो मुझे इन जो बाबा जी की दी हुई दवाइयों से इतना ज़्यादा फ़ायदा हुआ, जैसे कि मुझे लग रहा है कि किसी इंसान को नर्क से निकाल करके बाबा जी ने सही रास्ते पे डाल दिया। मेरा नाम स्नेहलता है, प्रताप नगर में मैं रहती हूँ। मेरे को लेडीज़ प्रॉब्लम होने की वजह से लेके गए जीवन हॉस्पिटल में। जीवन हॉस्पिटल में चेक करवाया तो उसमें मेरे को रसोली और कैंसर, यूट्रस के अंदर दोनों चीज़ें बताई। सीटी स्कैन होने के बाद उन्होंने बताया कि इसकी जड़ें फैल चुकी हैं, इसको तुरंत इसका ऑपरेशन होगा। फिर उन्होंने तुरंत ऑपरेशन किया। ऑपरेशन के बाद भी मेरे को बहुत परेशानी रही, ब्लड मेरा जाता रहा, ब्लड रुका नहीं बिल्कुल भी। और उसके बाद मेरी बहन ने गुरुजी का एक प्रोग्राम देखा, अगले दिन फिर वो लेकर आई मेरे को। गुरुजी ने नब्ज़ पकड़कर ही बता दिया कि आपको कैंसर का इन्फेक्शन है, आपके अभी भी कीटाणु हैं। 1 हफ्ते के बाद ही मेरे को काफ़ी आराम मिला, धीरे धीरे मैं चलने लगी, खाने पीने भी लगी। तो मैं हॉस्पिटल गई, उन्होंने मेरे टेस्ट किए सारे, ब्लड टेस्ट हुआ, एक्सरा हुआ और अल्ट्रासाउंड वगैरह हुआ। उसमें मेरा पूरा नॉर्मल आया कि आपका तो कैंसर बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। फिर डॉक्टर भी मेरे से पूछने लगे कि ये कैसे हुआ। फिर मैंने बताया कि मैंने एक गुरुजी की दवाई खाई थी, इसीलिए मेरे को काफ़ी आराम मिला। हमारे साथ दर्शक जुड़े हुए हैं लाइन पर। आइए सबसे पहले जो हमारे साथ दर्शक जुड़े हैं हम उनसे बात करते हैं। हेलो, नमस्कार, क्या नाम है आपका? मेरा नाम अर्जुन कुमार है। कहाँ से बात कर रहे हैं आप? हम उत्तर प्रदेश सोनभद्र जिले से। बिल्कुल, गुरुजी आपको सुन रहे हैं, पूछिए क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल ये है कि मेरा शरीर धीरे धीरे पूरा कमजोर पतला होते जा रहा है, आँख में कमजोरी टाइप का महसूस होता है जी। जब कभी हम कहीं से बैठ के उठते हैं तो आँख में अंधेरा आ जाता है। अच्छा, इनको जब भी कमज़ोरी इस कदर आ गई है इनके शरीर में कि जैसे ही ये कहीं से बैठकर उठते हैं तो एकदम से अंधेरा छा जाता है इनके आंखों पे। देखिए, ये आपके लीवर की कमज़ोरी है। लीवर की पाचन शक्ति कमज़ोर होने की वजह से जितना खून बढ़ना उतना बनता नहीं है, और जो आप चिकनाहट ले रहे हैं उसका बलगम बनता जा रहा है। बलगम जाके जब पर्दे के आगे छाता है तो ऐसा रोग पैदा होता है। इसका उपचार आज पूरे संसार में मेडिकल साइंस के पास नहीं है, परंतु मेरा जो है, मेरे स्वास्थ्य विचार में जड़ी बूटियों से इलाज किया जाता है। किसी किस्म का केमिकल
या आर्टिफिशियल दवाइयाँ नहीं दी जाती। यहाँ पे नेचुरली दवाइयाँ दी जाती हैं, वो जड़ी बूटियों से हैं। आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आएँ। जिस दिन आश्रम में आना उस दिन रात्रि 10 बजे तक खा पी के दातन कूला करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह 9 से 10 के अंदर अपना नामकरण कराएं। 10 से 12 में नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT स्कैन, एक्सरा, अल्ट्रासाउंड, ECG, सोनोग्राफी सब कुछ 5 सेकंड में हो जाएगा। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाएगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। यदि दवाइयाँ आप नियम से लेते हैं, परहेज करते हैं और शाम को 3:30 बजे आपको प्रेशर करवाते हैं, तो जिस दिन आप आश्रम में आएंगे उस दिन आपको आंखों के आगे अंधेरा नहीं छाएगा और चलने फिरने में भी आपको कम से कम 15 से 20% का परिवर्तन आ जाएगा। फिलहाल आगे बढ़ रहे हैं, एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं लाइन पर, आइए उनसे भी बात करते हैं। हेलो, नमस्कार जी, क्या शुभ नाम है आपका? नीरज जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं पंजाब से बात कर रहा हूँ। बिल्कुल, आपको गुरुजी सुन रहे हैं, अपना सवाल पूछिए, क्या परेशानी है आपकी? मुझे ना मेरे गले में ना जी, ऐसा लगता है मेरी घुटन सी महसूस होता है, गला सूखता रहता है। गला सूखता है, घुटन सी महसूस होने लगती है आपको? हाँ, जी, देखिए, जब ब्रेड, बिस्कुट, पराठा, तली हुई चीज़ें मैदे खाते हैं तो इससे रोग पैदा होता है। जब लीवर पूरा पचाता नहीं है, पित्ते में तेजाब बढ़ता है तो रोग बढ़ता है। आप ऐसा कीजिए, बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आश्रम में आना उस दिन रात्रि 10 बजे तक खा पी के दातन कूला करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह 9 से 10 के अंदर अपना नामकरण कराना। 10 से 12 में नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT स्कैन, एक्सरा, अल्ट्रासाउंड, ECG, सोनोग्राफी सब कुछ 5 सेकंड में हो जाएगा। उसमें जो भी कमी आपके शरीर के अंदर पाई जाएगी दवाइयाँ दूंगा। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। यदि दवाइयाँ आप नियम से लेंगे, परहेज करेंगे, तो जिस दिन आश्रम में आएंगे उसी दिन आपको 20 से 25% आराम मिलेगा। 15 दिन में आपको 50 से 60% आराम मिलेगा। 1 महीने में आपका रोग समाप्त हो जाएगा। बिल्कुल। तो दर्शकों, गुरुजी ने बहुत ही स्पष्ट तौर पर हमें जो सलाह दी है स्वस्थ विचार आश्रम आने की, और ऐसे रोगी जो कुछ रोगों से परेशान हैं या जिनको डॉक्टर्स ने हाथ खड़े कर दिए हैं इलाज करने से, या जिनका इलाज काफ़ी लंबे समय से चल रहा है लेकिन लाभ नहीं हो पा रहा है, स्थिति जस की तस बनी हुई है, ऐसे असाध्य जो भी रोगी इस समय कार्यक्रम को देख रहे हैं, उन सभी के लिए हिदायत है कि आप जल्द से जल्द स्वस्थ विचार आश्रम आ सकते हैं। स्वस्थ विचार आश्रम में हर प्रकार के रोगों का उपचार बिल्कुल संभव है। बस ज़रूरत है आपको स्वस्थ विचार आश्रम आने की। आने का समय है सुबह, आपको 9 बजे से पहले आना है। बुधवार के दिन अवकाश होता है, बुधवार के दिन नाड़ी परीक्षण नहीं किया जाता। नाड़ी परीक्षण सुबह 10 बजे से शुरू होता है, 12 बजे तक ही किया जाता है। रोगी को 12 घंटे अपना पेट खाली रखना होता है, पानी की एक बूंद भी मुंह के अंदर नहीं जानी चाहिए। बड़ी इलायची मुंह के अंदर रखकर चूसना है। ऐसी छोटी छोटी बातें जिनका रोगी को ख्याल रखना है, वो सारी जानकारी आप विस्तार से ले सकते हैं हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल करके, जो कि आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं। सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे के बीच में आप कॉल कर सकते हैं। फिलहाल कार्यक्रम में वक्त इशारा कर रहा है विराम देने का। गुरुजी, आपने अपना कीमती मार्गदर्शन दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। दर्शकों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, निरोगी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम आपसे लेंगे इजाज़त। अगले अंक में आपसे फिर होगी मुलाकात एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।